आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैटरिंग की तरफ से तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले वालदा मोहतरमा और जितने भी मरहूमीन हैं सबकी मग़फ़िरत के लिए दुआ कि अल्लाह ताला सबको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमाए। चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने जो है लाइक करना है। आज आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं काली मिर्च के अंदर फ्राई गुजराती स्टाइल के अंदर चने की दाल। काली मिर्च के अंदर पकेगी ये और हरी मिर्च होगी और तरीका बिल्कुल डिफरेंट होगा, टेस्ट भी बिल्कुल डिफरेंट होगा। चीज़ें आपने जिस तरह बताएंगे, जितनी ग्रामर बताएंगे उसी तरह आपने फॉलो करनी है। सबसे पहले हमने जो है आधा किलो गोश्त ले लिया और आधा किलो ही दाल है। जितनी दाल होगी उतना ही आपने गोश्त रखना है। और गोश्त ये देखें कि आपको दिखा रहे हैं बिल्कुल बोनलेस गोश्त है ये। और अगर आपके पास हड्डी वाला भी है तो कोई भी मसला नहीं, आप वो ले लें। सबसे पहले जी हमने एक अदद प्याज लेना है, तो प्याज हमारा को 60 ग्राम है। ये देखें जी, एक प्याज को हमने अलहदा कर लिया। इसमें से थोड़ा सा हिस्सा हमने निकाल के जब चिकन हमने फ्राई करना है तो साथ हमने अपना ये प्याज जो है फ्राई कर लेना है। ये एक बेसिक इस चीज़ की, इस रेसिपी की जो है आप कह रहे हैं कि इसका सीक्रेट है, ये इसी तरह आपने करना है, नहीं तो फिर फ़ायदा कोई भी नहीं होगा। और चिकन हमने फ्राई करके अलग कर लेना और फिर उसके बाद प्याज फ्राई करेंगे, बाकी सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे। 7 से 8 के करीब हमने हरी मिर्चें लेनी हैं, 1 ग्राम हरा धनिया और 40 ग्राम के करीब एक टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट हमारे पास मौजूद है, वो 2 से 3 चम्मच डालेंगे। चीज़ें आपको सारी दिखाएंगे। और ये देखें दूसरे एंड पे दाल दिखा दें, हमारी आधा किलो दाल थी। इस दाल को हमने को 1 घंटा हमने भिगोना है। उसके बाद हमने इसको बिल्कुल लाइट फ्लेम पे आधे घंटे के लिए पकने के लिए, बॉयल होने के लिए रख देना है। जब ये 80% तैयार हो जाएगी फिर आपने इसको उतार देना है। सबसे पहले जी ये देखें, सबसे पहले चिकन फ्राई करते हैं, फिर आपको आगे दिखाएंगे सारी चीज़ें। वीडियो आपने एंड तक देखनी है, स्टेप उसी तरह आपने फॉलो करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, इस टाइप का ब्राउन इस चिकन और प्याज आपके ब्राउन हो जाए, आपने फ्लेम को बंद कर देना है। और अब जो है आपने इसको साइड पे कर देना है। उसके बाद प्याज फ्राई करेंगे हम, फिर लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, टमाटर, हरी मिर्चें, हरा धनिया, वो मसाला बनाएंगे, फिर दूसरे मसाले डालेंगे। तो साथ साथ आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज देखें जी, इस स्टेज पे जब आ जाएँ आपके, आपने फ्लेम बंद कर देना है। अब टमाटर डालेंगे, हरा धनिया, हरी मिर्चें, लहसुन अदरक का पेस्ट, फिर आपको आगे दिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें फ्लेम हमने ऑन कर लिया, टमाटर भी चले गए, हरी मिर्च भी, हरा धनिया भी और लहसुन अदरक का पेस्ट भी। पेस्ट के मैंने तकरीबन 3 टेबल स्पून लिए हैं और इससे ज़्यादा आपने नहीं लेना, नहीं तो फिर जो है सारा ही लहसुन अदरक हो जाता है, तो इतना होना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पाइसेस हमने 2 टेबल स्पून नमक लिया है, 2 टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च और 1 टेबल स्पून हमने ज़ीरे का लिया है। हाफ़ टेबल स्पून हमने इसके अंदर धनिया पाउडर लिया है और इसी तरह हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला और 1 टेबल स्पून हमने इसके अंदर चने की दाल गोश्त नेस्ले का मसाला है वो डाला है। उसके बाद हाफ़ टेबल स्पून हमने कसूरी मेथी का डाला है और अब दाल ऐड कर दी है। इसको हम मज़ीद 20 से 25 मिनट पकाएंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद जी हमने ये देखें चिकन इस साइज़ के अंदर तोड़ लेना है और इसके अंदर ऐड करना है। चिकन ऐड करने के बाद इसको मज़ीद हमने 20 मिनट पकाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, दाल हमने ग्राइंड कर ली और ग्राइंड करने के बाद ये देखें माशाल्लाह, ये देखें, ये आपको फाइनल स्टेज, फाइनल लुक दिखा रहे हैं इसकी। इसको आपने चावलों के साथ खाना है, चावलों के साथ खा लें। मैंने ज़्यादा थिक इसलिए रखी है कि ये मैंने चावलों के साथ खानी है। अगर आपने रोटी के साथ खानी है तो फिर आपने जो है और मज़ीद पतली कर लेनी है इसको और मज़ीद जो है गाढ़ा कर लेना है इसको।
ये देखें, जाने से पहले, इजाज़त लेने से पहले वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें। इंशाल्लाह ताला आपसे फिर नई रेसिपी के अंदर एक और दफ़ा मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ। इस दाल में तड़का आपने बिल्कुल भी नहीं लगाना, क्योंकि ऑयल हम ऑलरेडी डाल चुके हैं और ऑयल इसके अंदर पक चुका है, प्याज भी पक चुके हैं और चिकन भी फ्राई था, प्याज भी फ्राई थे, तो इसलिए तड़के वाला फैक्टर आपने अप्लाई नहीं करना। ये देखें जी।